Good morning, dear student. Today we will read a new chapter of your English literature book, Sound of E. In the last session, we have read the sound of A. What is A and E? These are vowels. तो हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? Sound of vowels. A vowel की sound हम last chapter में पढ़ चुके हैं. आज हम करेंगे sound of E. E किसकी sound देती है? A की. A. तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं. अपना फर्स्ट लेटर. दिस इज बी. बी साउंड फॉर ब. ई साउंड फॉर ए. डी साउंड फॉर ड. बैट. ई जब डी के साथ मिलेगा तो क्या साउंड देगा? एड. एड. बैट. ऐसे ही एल ई जी. ल ए ग. लेग. अब यहाँ देखेंगे H for ह. E न. hen. hen. P प ए न. pen. म अ न. man. न अट net. व अट vet. म अट mat. जब W किसकी साउंड देता है? WELL आप देख रहे हैं यहाँ पर. W साउंड देता है व. ए ल. वेल. TELL टेल. SEEL एस किसकी साउंड देता है? स. अल. सेल. ऐसे ही यहाँ पर देखिए जब EG के साथ मिलेगा तो क्या साउंड देता है? एग. तो ब बैग. प पैग. क कैग. राइट. कम डाउन. यहाँ पर देखिए ब ई ल. बेल. क ई ए के. ई वाई जब एक जगह मिलेंगे तो क्या बनेगा? ई की. डी ई एन. ड एन. डैन. प ई पेट. ब ई ए टी. बेट. एम ई ए टी. मीट. एच ई ए टी. हीट. जे किसकी साउंड देता है? ज. और डबल ई जब होता है तो वो किसकी साउंड देता है? बड़ी ई की. प. जीप. क ई प. कीप. डब्लू डबल ई पी. व ई प. वीप. राइट. आप साउंड से इजीली पढ़ सकते हैं. ऐसे यहाँ पर देखिए ई एक जगह मिलेगा तो छोटी की साउंड देता है. तो टीक. वीक. ल ईक. लीक. प ग. पैग. जी एग. राइट. इस तरह से आप इसे पढ़ेंगे और इसका होमवर्क मैं आपको भेज रही हूँ.